कि अभी उड़ा लो मजाक हमारी, जल्द ही तकदीर पलटेगी हमारी। कि अभी उड़ा लो मजाक हमारी, जल्द ही तकदीर पलटेगी हमारी। और काफी लोगों से बदला ले चुका हूं मैं, ध्यान से रहो अब आगे बारी है तुम्हारी। और मैं लोगों से नहीं हारा, मैं तकदीर का मारा हूं। कि मैं लोगों से नहीं हारा, मैं तकदीर का मारा हूं। तुम क्या उखाड़ लोगे मेरा, इतनी औकात नहीं तुम्हारी।